देखिए गाइस कैसे इसने एक आदमी ने पिग को अडॉप्ट किया। हम सब कुत्ते को घर लाते हैं, बिल्ली को घर लाते हैं, जहाँ तक खरगोश को भी पालते हैं, लेकिन कभी पिग को न मैंने ना आपने कभी नहीं पाला। ये देखिए, अपनी इंडिया के बाहर ही ऐसा होता है, इंडिया के अंदर तो किसी ने नहीं किया, जबकि करना चाहिए। आपको क्या लगता है? वीडियो में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन रियल में कोई नहीं ऐसा पालेगा। आप सबको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक भले नहीं कीजिएगा।